ऐसे कौन से जानवर है जिन्हें नींद नहीं आती है? चलिए बताते हैं। पहले नंबर पे आती है डॉल्फिन। डॉल्फिन कभी भी पूरी तरह नहीं सोती है, वह अपना एक आंख खोलकर सोती है, जिसे यूनी हेमिस्फेरिक स्लीप कहते हैं। दूसरे नंबर पे आती है ग्रेट फिगरेट पक्षी। इस पक्षी के लिए केवल 1 घंटे की नींद पर्याप्त होती है। यह भी डॉल्फिन की तरह एक आंख बंद करके सोती है। तीसरे नंबर पे आती है फल मक्खी। एक फल मक्खी एक दिन में औसतन 32 मिनट की नींद लेती है। चौथे नंबर पे आती है जेलीफिश। कुछ समय पहले ये माना गया था कि बना सेंट्रल नर्वस सिस्टम वाले जानवर जैसे जेलीफिश को नींद की आवश्यकता नहीं होती। पांचवें नंबर पे आती है बुल फ्रॉग। बुल फ्रॉग कभी भी पूरी तरह नींद में नहीं डूबते हैं। छठे नंबर पे आती है ऑर्कास। किलर व्हेल ऑर्कास जन्म के बाद कई महीनों तक नहीं सोते। जब वयस्क ऑर्कास सो रहे होते हैं तब भी छोटे ऑर्कास चारों ओर तैरते नजर आते हैं।